राष्ट्रीय केसरिया हिंदू वाहिनी संगठन का कार्यक्रम पलवल रेलवे स्टेशन स्थित रॉयल पैलेस होटल के प्रांगण में आयोजित किया गया, जहां पर हरियाणा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर भारत भूषण विश्वकर्मा व हरियाणा प्रदेश महिला किंग की अध्यक्षा डॉक्टर नवीन रोहिला ने ममता भारद्वाज को केसरिया हिंदू वाहिनी की महिला मोर्चा मंडल अध्यक्ष, बबीता शर्मा को प्रदेश महासचिव महिला मोर्चा व दयालाल जानगड़ा को हरियाणा प्रदेश संगठन मंत्री नियुक्त किया है। नवनियुक्त पदाधिकारियों को केसरिया वाहिनी का पटका और पुष्पों की माला पहनाकर सम्मान किया। बैठक में नवनियुक्त पदाधिकारियों को अन्य संगठन के पदाधिकारियों ने भी बधाइयां दी। इस अवसर पर मुख्य रूप से संगठन के अन्य पदाधिकारी भी शामिल थे। नवनियुक्त दयालाल जानगड़ा ने अपनी नियुक्ति पर प्रदेश अध्यक्ष व प्रदेश कार्यकारिणी के पदाधिकारियों का आभार व्यक्त किया। उन्होंने कहा कि संगठन की जिम्मेदारियों को जमीन से जुड़कर जनहित में सेवा करेंगे और संगठन की नीतियों को भी प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में प्रचार प्रसार कर संगठन को मजबूत करने का काम करेंगे। उन्होंने कहा कि संगठन के माध्यम से जनसेवा करने का अवसर मिला है। उन्होंने पुनः प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर भारत भूषण विश्वकर्मा और महिला विंग प्रदेश अध्यक्षा डॉक्टर नवीन रोहिल्ला का आभार व्यक्त किया।